मिस्टर प्रतीत, प्लीज़ पिकअप द कॉल। मिस्टर प्रतीत, कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बात करना चाहता है तो आपके पास कॉल किया है। मिस्टर प्रतीत, प्लीज़ पिकअप द कॉल। प्रतीत जी, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, आपको बार बार कॉल लगाया जा रहा है। मिस्टर प्रतीत, प्लीज़ कॉल उठाकर बात करें। प्रतीत जी, प्लीज़ कॉल उठाएं। मिस्टर प्रतीत, प्लीज़ पिकअप द कॉल।